हे गाइस, वेलकम टू विला द फ्लोरा कैंडल्स 15 डे 15 न्यू कैंडल्स। आज है डे 13। तो डे 13 में मैं लेके आई हूँ आपके लिए वुडन कैंडल जो ट्रायंगल की शेप में है। और इस कैंडल की खास बात यह है कि इसमें जो फ्रेगनेंस है वो कुछ अलग है, जो आपके इस रेनी सीजन के लिए एकदम परफेक्ट है। अब देखो, बारिश का मौसम तो खत्म होने वाला है, लेकिन हमारी ये कैंडल बारिश ना होते हुए भी आपको बारिश का एहसास दिलाएगी, क्योंकि इसकी जो फ्रेगनेंस है वो है गीली मिट्टी।